नमस्कार दोस्तों हरियाणा के अंदर कितने ऑक्सीजन बेड्स हैं, कितने बेड हैं, कितने आईसीयू, कितने वेंटिलेटर्स, कितने डे केयर सेंटर्स, कितने हॉस्पिटल्स कोविड केयर के लिए स्पेसिफिक हैं, कितनी टेस्टिंग लैब्स है, ये सारी डिटेल्स एक सिंगल प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है। उस वेबसाइट पे हम जाके ये डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। ये वेबसाइट आपको मैं दिखा रहा हूँ, coronahariana.in। इस वेबसाइट पर सारी डिटेल्स अवेलेबल है। अपने पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट की आप चेक कर सकते हैं, मेरे डिस्ट्रिक्ट की ये कौन से हॉस्पिटल्स लिस्टेड है, क्या बेड्स खाली हैं नहीं हैं, पूरे डेटा आपको यहाँ से मिल जाएगा। अगर यहाँ के डेटा में आपको गैप मिलता है, आप डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को, कंसर्न सीएमओ को इस बारे में इन्फॉर्म भी कर सकते हैं। हर एक हॉस्पिटल के कॉन्टैक्ट नंबर्स गूगल मैप के थ्रू आपकी उसकी लोकेशन भी दी हुई है, तो काफ़ी हेल्पफुल है। देखिए अभी सबसे ज़्यादा दिक्कत क्या हो रही है, आपको क्लैरिटी नहीं है कि बेड कितने अवेलेबल हैं, बेड है कि नहीं है, मैं लेके जाऊं उस जगह पे बेड ही ना मिले, पता नहीं ये वाला हॉस्पिटल कोविड हॉस्पिटल है कि नहीं है, डेटा का मुझे पता ही नहीं है, वहाँ पे आईसीयू होगा, वेंटिलेटर होगा नहीं होगा। तो कहीं ना कहीं थोड़ी सी ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए गवर्नमेंट ने इन सब के डेटा को एक प्लेटफॉर्म पे एकत्र करके आप लोगों को पब्लिक किया है, आप सब लोगों के लिए कि आप यहाँ सब देख सकते हैं। तो कहीं ना कहीं एक अच्छी पहल है गवर्नमेंट की, अच्छा इनिशिएटिव है और आप इससे काफ़ी फ़ायदा है कि आपको एक आइडिया लग जाएगा कि हाँ मैं यहाँ जाऊँगा तो मुझे अवेलेबिलिटी होगी कि नहीं होगी। आइए मैं आपको दिखा देता हूँ प्रोसेस कैसे रहेगा इसका चेक करने का। इसके लिए सबसे पहले coronahariana.in वेबसाइट हम लोग गूगल पर सर्च करेंगे। coronahariana.in आपको सबसे ऊपर ये आ गई है ब्राउजिंग में। जैसे उस पर क्लिक करेंगे द मेन पेज ओपन हो जाएगा coronahariana.in का। यहाँ आपकी बेड्स की अवेलेबिलिटी, हरियाणा कोविड हॉस्पिटल टोटल बेड्स 14,534, उसमें ऑक्सीजन बेड इतने हैं, नॉन ऑक्सीजन इतने, आईसीयू इतने, वेंटिलेटर इतने, और अवेलेबिलिटी कितनी है वो भी उसके नीचे दिखाई गई है, कोविड हॉस्पिटल बेड्स अवेलेबिलिटी। ये गुरुग्राम का डाटा है, बाय डिफ़ॉल्ट आता रहेगा। अब आपको जिस भी डिस्ट्रिक्ट का सर्च करना है कर सकते हैं। यहाँ पे हॉस्पिटल, केयर सेंटर, टेस्टिंग लैब, कलेक्शन सेंटर्स, इन सब की डिटेल्स आप चेक कर सकते हैं कि आपकी पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में कहाँ पे है। सारे डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे हैं। मान लीजिए मैं अपने डिस्ट्रिक्ट महेंद्रगढ़ का सर्च करता हूँ, तो महेंद्रगढ़ में 387 टोटल बेड्स हैं, जिसमें से ऑक्सीजन बेड 178 है, 150 नॉन ऑक्सीजन, आईसीयू 59, वेंटिलेटर 17। अब अवेलेबिलिटी कितनी है, 191 है, ऑक्सीजन बेड 38 है, वेंटिलेटर 1 है। इस तरह की डिटेल्स अवेलेबल है। ये सारे हॉस्पिटल्स की डिटेल है। कलेक्शन सेंटर 7 है, बाई नेम दिया हुआ है आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज पटिकरा है। यहाँ पे अवेलेबिलिटी ऑफ बेड यस, ऑक्सीजन बेड 8 है, नॉन ऑक्सीजन बेड 122, आईसीयू बेड 0, वेंटिलेटर 0 है। ये कंडीशन आपको दी हुई है। कौन कौन सी ड्रग्स अवेलेबल है, रेमडेसिविर, स्टेरॉइड्स यस अवेलेबल है। मोबाइल नंबर दिए हुए ऐसे, सीएचसी अटेली उसकी डिटेल है, सीएचसी कनीना की सारी डिटेल है। प्राइवेट हॉस्पिटल विजय हॉस्पिटल नारनौल की डिटेल्स दी हुई। यहाँ पे एक वेंटिलेटर अवेलेबल दिखाया गया है ग्रीन कलर से, रेड से मतलब अवेलेबल नहीं है। जयपुर हार्ट एंड मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, यहाँ पे डिटेल्स दी गई हैं। सीएचसी नांगल चौधरी की डिटेल्स हैं, सीएचसी सेलंग, रेनबो मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल एंड ट्रॉमा सेंटर, श्री अरविंद हार्ट एंड मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, महेंद्रगढ़ शांति हॉस्पिटल, संवेदना हॉस्पिटल नारनौल। इस प्रकार से डिस्ट्रिक्ट महेंद्रगढ़ के जितने भी हॉस्पिटल्स कोविड हॉस्पिटल्स हैं उनकी डिटेल आपको सारी मिल जाएंगी। इसके अलावा भी आप किसी और डिस्ट्रिक्ट का भी सर्च करना चाहें तो कर सकते हैं। एक बार हम चेक करके दिखा देते हैं। जैसे मान लीजिए हम लोग सर्च करते हैं कि रेवाड़ी में कितने अवेलेबल्स है, तो रेवाड़ी का अगर देखेंगे तो ये डेटा आ गया है। एसटीएच कोसली है और बाकी सारे बावल के हॉस्पिटल, रेवाड़ी के हॉस्पिटल से, इस प्रकार से हम सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ और भी डिटेल है। गुरुग्राम बेड रजिस्ट्रेशन का भी लिंक यहीं से दिया गया है स्पेसिफिक। गुरुग्राम में अगर बेड की अवेलेबिलिटी नहीं तो यहाँ पे क्लिक करके हॉस्पिटल बेड रजिस्ट्रेशन फॉर्म फॉर गुरुग्राम सिटीजन ओनली, ये कुछ अपलोड करने पड़ेंगे अटैचमेंट। यहाँ से आप जाके भी अपना बेड रजिस्टर्ड कर सकते हैं। ये फैसिलिटी भी इसी वेबसाइट के लिंक के थ्रू दी गई है। ठीक है, आपको क्लैरिटी आ गई है। यहाँ से आप हॉस्पिटल्स, कोविड हॉस्पिटल्स को चेक कर सकते हैं। आपके टेस्टिंग लैब्स कितनी हैं, केयर सेंटर्स कितने हैं, वो सब चेक कर सकते हैं। मान लीजिए केयर सेंटर 0 है, टेस्टिंग लैब 1 है, और उसके अलावा आपके कलेक्शन सेंटर्स आपके 14 हैं। ये डेटा है आपका रेवाड़ी का। अब मान लीजिए मैं महेंद्रगढ़ का दोबारा एक बार आपको दिखा देता हूँ। महेंद्रगढ़ की बात करें तो 10 केयर सेंटर है, 0 टेस्टिंग लैब है, और 7 आपकी जो हैं वो कलेक्शन सेंटर। उनकी डिटेल कलेक्शन सेंटर्स की आप ये देख ही सकते हैं। सिविल हॉस्पिटल नारनौल मोबाइल टीम, ऐसे आप सर्च कर सकते हैं। इस तरह से आप इसको चेक कर सकते हैं। आई होप कि वीडियो पसंद आई होगी, अच्छी लगे तो प्लीज शेयर कर दे ताकि और लोगों को भी इस बारे में पता लग सके। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच।